हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं बालापीर इलेक्ट्रॉनिक चैनल पर आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, हमारे पास एक स्टैंड फैन पंखा आया है रिपेयर के लिए, और इसमें दोस्तों प्रॉब्लम है कि यह पंखा दोस्तों हेलीकॉप्टर की तरह आवाज़ कर रहा है। यह जो पंखा है, दो पंखी का पंखा है। देखिए, ये इसका पंखी हम दोस्तों इसका खोल चुके हैं, लेकिन दोस्तों फिर भी दोस्तों यह सप्लाई देने पर हेलीकॉप्टर के तरह बहुत आवाज़ कर रहा है। इसी प्रॉब्लम को दोस्तों हम रिपेयर करेंगे और इसको दोस्तों आपको हम ठीक करके दिखाएंगे। ठीक है, तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपसे सादर प्रार्थना करता हूं कि अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही घंटी बटन को टच कर नोटिफिकेशन ऑल करें ताकि आपको नए वीडियो का दोस्तों मैसेज हमेशा मिलते रहे। ठीक है, तो चलिए इसमें हम सबसे पहले आपको सप्लाई देकर दिखाते हैं, इसको स्टार्ट कर दें। ठीक है, तो देखिए दोस्तों हम इसमें सप्लाई दे रहे हैं। देखिए कितना यह पंखा दोस्तों आवाज़ कर रहा है। ठीक है, बंद करते हैं। देखिए कितना आवाज़ कर रहा है, पूरी तरह दोस्तों यह हेलीकॉप्टर की तरह आवाज़ कर रहा है। चलिए इसको फिर से स्टार्ट करके दिखाते हैं। देखिए देखिए पूरा आवाज़ कर रहा है दोस्तों यह पंखा। दोस्तों देखिए पूरी तरह चल रहा है। देखिए इसका रोटर दोस्तों घूम रहा है। चलिए बंद करते हैं। देखिए दोस्तों हम सप्लाई काट दिए हैं। ये पंखा दोस्तों बंद हो जाएगा अभी। देख रहे हैं पंखा बंद हो गया। अब दोस्तों पुनः स्टार्ट करके आपको दिखाते हैं। ये देखिए कितना आवाज़ कर रहा है। तो दोस्तों फॉल्ट आप इसका समझ गए हैं। अब दोस्तों आइए इसको हम खोल कर चेक करेंगे। ठीक है, यह जो पंखा है दोस्तों यह स्टैंड फैन पंखा है। देखिए इसका नीचे बॉडी लगा हुई, इसको पेडेस्टल फैन भी दोस्तों कहते हैं। यह हाई स्पीड का दोस्तों पंखा है। ठीक है, तो खोलते हैं दोस्तों। तो खोलने के लिए दोस्तों ये पीछे का कैबिनेट खोलना है दोस्तों। तो इसका नट हम पहले खोल चुके हैं। ये जाली खोल देते हैं। फिर दोस्तों यहाँ पर देखिए 1 2 3 और ये यहाँ पर नट है दोस्तों, 4 गो नट है। ये चारों नट खोलना है। फिर उससे पहले दोस्तों ये दोनों खोल कर इसका कंडेंसर पहले बाहर निकाल लेते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको हम दिखाते हैं। देखिए दोस्तों इस फैन को हम खोल चुके हैं। इसका जाली दोस्तों खोल दिए हैं। आगे से देख रहे हैं इसमें दोस्तों हेलीकॉप्टर की तरह आवाज़ कर रहा था। और दोस्तों पीछे से जब हम इसका कंडेंसर जहाँ पर कसा हुआ था, यहाँ पर एक बेयरिंग रहता है दोस्तों, और यह कैप दोस्तों लगा हुआ था। तो जब हम खोले हैं तो दोस्तों प्रॉब्लम हमको पता चल गया। ये देख रहे हैं सारा गिरिस दोस्तों इसका जल गया है। और दोस्तों इसमें प्रॉब्लम हुआ है, ये जो आप धुर्रा देख रहे हैं, जो सापट कहते हैं या धुर्रा, जिसमें दोस्तों बैरिंग बैठाया जाता है, यह बैरिंग तो ख़राब होगा है, ये है दोस्तों ख़राब हो गया है। लेकिन साथ में दोस्तों ये धुर्रा पूरी तरह कट गया है, यानी सापट दोस्तों पूरी तरह कटा हुआ है। आपको नज़दीक से दिखाते हैं। देखिए दोस्तों यही कटा हुआ है। देखिए कितना ढक है, देख रहे हैं ये कितना फोल्स हो गया है कट कर। तो करना यह पड़ेगा दोस्तों हमको कि ये पीछे वाला बैरिंग और आगे वाला बैरिंग, इसके आगे जो लगा हुआ रहता है 2 गो बैरिंग रहता है, दोनों बैरिंग दोस्तों नया लगाना है। और साथ में दोस्तों यह धुर्रा भी नया लगाना है। सापट ये वाला दोस्तों रॉड, ये जो आप देख रहे हैं यह रॉड दोस्तों नया लगाना पड़ेगा। ठीक है, तो इस धुर्रा और बैरिंग को बदलने के लिए दोस्तों ये वाला जो कैप है यह भी खोलना पड़ेगा इसको दोस्तों। और ये वाला जो नट आप देख रहे हैं, ये चारों नट भी दोस्तों हमको खोलना है। ठीक है, तो चारों नट जब खोल देंगे दोस्तों तो यह बाहर निकल जाएगा। देखिए दिखाते हैं। और साथ में दोस्तों इसका सबसे पहले कनेक्शन खोलना होगा। ये जो कनेक्शन है जो किया हुआ, इसका दोस्तों कनेक्शन खोलना है। तो अब इसका कनेक्शन कैसे खोलेंगे दोस्तों? तो हम लोग तो डायरेक्ट खोल के फिर से कनेक्शन कर देते हैं। अगर आप इसका रिपेयर कर रहे हों और कनेक्शन पता नहीं है कि कौन सा तार किस में जाएगा, तो दोस्तों आप या तो कॉपी पर इसका एक पेज पे लीजिए, कॉपी, और उस पर दोस्तों आप इसका डायग्राम बना लीजिए कंडेंसर का कनेक्शन का। या दोस्तों आप मोबाइल में एक पिक्चर खींच लीजिए, इसका फ़ोटो खींच लीजिए, तब दोस्तों आपको याद रहेगा कि कैसे यह कनेक्शन था। ठीक है, तो हम दोस्तों फ़ोटो वगैरह कुछ भी नहीं खींचेंगे। हमको दोस्तों कनेक्शन याद रहता है हम लोग को। हम डायरेक्ट दोस्तों इसको कनेक्शन को खोल देते हैं।
और खोलने के बाद दोस्तों इसको कैबिनेट फिर खोलेंगे। देख लीजिए ये कंडेंसर हट गया। फिर एक कनेक्शन यहाँ है, इसको भी दोस्तों खोलना है। ये देखिए यहाँ पर टेपिंग किया हुआ है, टेप को दोस्तों खोलना है। तो दोस्तों हम कनेक्शन खोल देंगे और उसके बाद दोस्तों ये नट खोलेंगे। तो कनेक्शन खोल के और नट खोल के दिखाते हैं आपको। देखिए दोस्तों इसका नट जो था खोल दिए हैं। इसका नट खोल देने के बाद दोस्तों ये अपने आप गिर गया दोस्तों, क्योंकि दोस्तों ये धुरा पूरी तरह दोस्तों कटा हुआ है। अब दोस्तों इसको बाहर निकालते हैं। तो बाहर निकालने के लिए दोस्तों देखिए एक हम लकड़ी से इसको ठोकेंगे। ये देखिए बाहर निकल गया। तो दोस्तों हमको बदलना है यह आगे का बेयरिंग, पीछे का बेयरिंग और साथ में दोस्तों ये धुरा भी दोस्तों, धुरा कहिए या सापट कहिए दोस्तों, ये भी दोस्तों हमको नया लगाना पड़ेगा। ठीक है, तब दोस्तों यह सही होगा। देखिए कितना दोस्तों यह कटा हुआ है, घिस कर कट गया है, देख रहे हैं। इसमें दोस्तों हमारा जो बेयरिंग होगा आगे वाला में, इस बेयरिंग का दोस्तों नंबर होता है। ठीक है, तो नंबर आपको दोस्तों बताते हैं। ये दोस्तों हमारा 6201 बेयरिंग है, 6201। ठीक है, और पीछे वाला दोस्तों हमारा 629 होगा। वह भी दोस्तों आपको बताते हैं नंबर देखकर, उसका भी चेक करके। देखिए दोस्तों यह जो बेयरिंग इसमें लगा हुआ है ये 629 है। ये देखिए नया 629 हम बेयरिंग दोस्तों निकाले हुए हैं। देख लीजिए इसका नंबर लिखा हुआ है 629। यह दोस्तों बेयरिंग देखिए सेम साइज है। यही दोस्तों बेयरिंग इसमें लगता है। इसका होल दोस्तों बेयरिंग का और इसका होल में दोस्तों अंतर है। यह दोस्तों बहुत ज़्यादा होल बड़ा हो गया है। यह दोस्तों होल हमारा नया बेयरिंग का छोटा है, क्योंकि दोस्तों वह धुर्रा और बेयरिंग दोनों खराब हो गया है। तो देखिए तो दोस्तों देखिए इसमें जो नया बेयरिंग हम लगा रहे हैं तो देखिए कितना दोस्तों ढक बता रहा है। इसमें दोस्तों बेयरिंग जाकर जाम हो जाना चाहिए था, ऐसे फोल्स नहीं रहना चाहिए था जैसे बेयरिंग यह जाम है। ठीक है, इसीलिए दोस्तों यह बहुत ज़्यादा हेलीकॉप्टर की तरह आवाज़ कर रहा है। तो ये धुर्रा को दोस्तों निकालना पड़ेगा। तो दोस्तों धुर्रा निकालने के लिए हमको इसको एक पाइप पर रखना पड़ेगा। ठीक है, दिखाते हैं। ये दोस्तों देखिए ये पाइप है, इस पर दोस्तों ऐसे रखेंगे। ठीक है, और एक साइड से दोस्तों इसको हथौड़ी से रख कर ज़मीन पर दोस्तों ठोकेंगे तो दोस्तों यह धुर्रा बाहर निकल जाएगा। ठीक है, और जब धुर्रा बाहर निकल जाएगा तो सेम दोस्तों ऐसे ही पाइप पर रखकर और इसको दोस्तों हम बैठाएंगे। ठीक है, तो सबसे पहले दोस्तों इस बेयरिंग को बाहर निकाल देते हैं। तो दोस्तों देखिए ये इस बेयरिंग को बाहर निकालने के लिए हमको पुलर का ज़रूरत है। ऐसे दोस्तों इसमें फंसा कर निकालेंगे बाहर। देखिए ऐसे किसी चीज़ में दोस्तों इसको फंसाना पड़ेगा। इसको दोस्तों ऐसे घुमाएंगे तो यह दोस्तों बेयरिंग ऊपर में है, खींचा हुआ चला आएगा। ठीक है, देखिए ऐसे देखिए निकल गया। या दोस्तों अगर आपके पास पुलर नहीं है तो दोस्तों ये जो बेयरिंग ऐसे फंसा हुआ है तो किसी चीज़ पर दोस्तों ऐसे फंसा कर और ऊपर से दोस्तों इसको ठोकिएगा तो दोस्तों बेयरिंग यह बाहर निकल जाएगा। ये तो निकाल दिए। अब दोस्तों हमको यह धुरा निकालना है। तो धुरा निकालने के लिए दोस्तों देखिए इधर से हम ऐसे रखेंगे ऐसे, और दोस्तों इसको ठोकेंगे तो दोस्तों निकल जाएगा। वो अभी दोस्तों निकाल के दिखाते हैं। देखिए दोस्तों इसको बाहर हम निकालते हैं। इसको देखिए ऐसे रख देते हैं, इस पर दोस्तों प्रेस करेंगे यह निकल जाएगा। देखिए दोस्तों ये निकल गया। ये हमारा सापट दोस्तों निकल गया है। अब दोस्तों इस सापट को नया लगाना है। ठीक है, तो ऐसा सापट दोस्तों मिलाकर चेक करके मार्केट से ख़रीदना है और ख़रीदने के बाद दोस्तों इसको लगा देंगे। ठीक है, देखिए दोस्तों हम मार्केट से यह धुर्रा जो है ख़रीद कर लाए हैं दोस्तों। इसको धुर्रा कहा जाता है दोस्तों। और सेम साइज धुर्रा तो दोस्तों हमको मिल गया है, एकदम नापी बराबर। देख लीजिए ये देखिए। ठीक है, सेम साइज धुरा मिला है, लेकिन जो दोस्तों ये रोटर दोस्तों जहाँ पर यह चक्री फंसता है यहाँ पर दोस्तों यह थोड़ा सा मोटा है था, सेम नहीं मिला था। थोड़ा सा दोस्तों ये वाला मोटा है। देखिए इसमें और इसमें दोस्तों अंतर है।
ठीक है। तो दोस्तों हम कर रहे हैं यह कि इसको थोड़ा सा दोस्तों हम फ्रेश कागज से दोस्तों रगड़ कर और इसको दोस्तों चिकना किए हैं, या दोस्तों आप ग्राइंडर पर भी इसको रगड़ सकते हैं। तो हम दोस्तों रगड़ कर चिकना किए हैं और तब जाके दोस्तों इतना यह अंदर जा रहा है, ठीक है। अब उसके बाद दोस्तों हम करेंगे यह कि देखिए हमको इसको बैठाना है इसके अंदर, तो हम ऐसे पाइप रखेंगे, ठीक है, और ऊपर से दोस्तों अब हम इसको ठोकेंगे, तब जाके दोस्तों यह अंदर बैठ जाएगा ऐसे, ठीक है। देखिए ऐसे ही दोस्तों इसको बैठाया जाता है। देखिए ये बैठ गया है, ठीक है। लेकिन दोस्तों इधर से हैमर से ठोकने पर थोड़ा सा दोस्तों यह इसका मुंह थरा गया है, थुरा गया है, जिसके कारण दोस्तों थोड़ा सा चकला हो गया है। तो इसमें दोस्तों थोड़ा सा फाइल मार देंगे दोस्तों, फाइल कहिए या रेती कहिए, रेती इस पर घस देंगे, या दोस्तों इसको फ्रेश कागज या ग्राइंडर से रगड़ देंगे, तो दोस्तों यहाँ पर यह मुंह इसका ठीक हो जाएगा। तो ठीक है, तो हम सेम दोस्तों वैसे ही कर देते हैं। देखिए यह पूरी तरह ठीक सेट कर गया है। ऐसे ही दोस्तों धुरा को चेंज किया जाता है। तो इस पर दोस्तों पंखी अब लगा के हम आपको दिखाते हैं। देखिए दोस्तों ये पंखी देख रहे हैं, इसमें दोस्तों अब बैठा कर देखते हैं। तो देखिए दोस्तों इसमें अंदर नहीं जा रहा है। हुआ है क्या, तो थोड़ा सा दोस्तों इसका मुंह चकला हो गया है ठोकने के कारण हथौड़ी से। तो दोस्तों हम करेंगे यह कि इसको दोस्तों देखिए हम एक रेती लिए हैं, इस फाइल से दोस्तों ऐसे इसको घस कर मिला देंगे, ठीक है। और जब घस कर मिला देंगे तो दोस्तों यह पूरी तरह सही हो जाएगा, ठीक है। वीडियो को अंत तक ध्यान से दोस्तों देखिए, तभी दोस्तों आप समझिएगा कि कौन सा काम कैसे किया जाता है, ठीक है। अगर सीखना चाहते हैं तो स्थिर से वीडियो दोस्तों जरूर देखिए। ऐसे ही दोस्तों ये पूरी तरह हमको रगड़ना पड़ेगा। अभी देखिए यह जा रहा है, देखिए अब यह पूरी तरह अंदर चला गया, अब घुस रहा है। अब दोस्तों इसमें हम नट कसेंगे तो ये पूरी तरह टाइट हो जाएगा। अब दोस्तों करना हमको यह है कि इसमें दोस्तों 6200 एक बैरिंग लगा हुआ था वह लगाएंगे। यहाँ पर 629 बैरिंग लगा हुआ था, तो दोनों नया बैरिंग दोस्तों हम इसके अंदर बैठाएंगे। और बैठाने के बाद दोस्तों हम इसको पंखा में कसेंगे जहाँ पर कॉइल लगा हुआ था, और नया बैरिंग लगाकर दोस्तों इसको ग्रीस भरेंगे। वह सब करके दोस्तों आपको बारी बारी से दिखाते हैं। देखिए दोस्तों ये हमारा बैरिंग है, ये 6201 और ये दोस्तों 629 है। तो ये बैरिंग दोस्तों पीछे लगेगा हमारा इसमें, और ये बैरिंग दोस्तों आगे लगेगा। तो इस दोनों बैरिंग में दोस्तों ग्रीस डालना है। दोस्तों इस दोनों बैरिंग में कंपनी का ग्रीस डाला हुआ रहता है। यह दोस्तों HCH कंपनी का बैरिंग है। आजकल दोस्तों सभी पंखा में HCH का ही बैरिंग लगता है, और HCH का बैरिंग दोस्तों अच्छा चलता है। तो आपको दिखाते हैं कंपनी, दोस्तों देख लीजिए ध्यान से। देखिए दोस्तों ये HCH लिखा हुआ है, देख रहे हैं आप ऊपर में यहाँ पर। और उसके बाद दोस्तों इसका नंबर देखिए, देखिए दोस्तों 629 इसका नंबर है, 629। और ये हमारा जो बैरिंग है दोस्तों ये 6201 बैरिंग है। देखिए यहाँ पर इसका नंबर लिखा हुआ है, देखिए 6201। तो इसमें दोस्तों कंपनी का हल्का ग्रीस डाला हुआ रहता है। इसमें दोस्तों ग्रीस डालना बहुत ही ज़रूरी है। अगर ग्रीस नहीं लगाएंगे तो दोस्तों बैरिंग यह पुनः तुरंत खराब हो जाएगा। इसलिए दोस्तों ग्रीस को ज़रूर लगाइए, ठीक है। ग्रीस भर देने से दोस्तों बैरिंग अच्छा चलेगा और ज़्यादा दिन तक चलेगा। देखिए इतना सा ग्रीस लिए हैं, इसके अंदर दोस्तों हम इसमें भरते हैं। आप भी दोस्तों सेम वैसे ही कीजिएगा। अगर ग्रीस नहीं लगाइएगा तो बैरिंग जल्दी ख़राब हो जाएगा। ये दोस्तों ऊपर से लग गया। अब दोस्तों हम ऊपर से ग्रीस रखेंगे और ग्रीस को दोस्तों ऐसे चाँप देंगे तो यह जो ग्रीस है दोस्तों इस बैरिंग के दूसरे छोर पर दोस्तों इस साइड आ जाएगा, दूसरे साइड चला जाएगा, ठीक है। ऐसे ही दोस्तों ग्रीस को प्रेस देकर भरा जाता है। देखिए दोस्तों ये सारा ग्रीस दोस्तों इसके अंदर चला गया है। थोड़ा सा इससे बीच में है तो इसको दोस्तों निकाल लेंगे, और उसके बाद दोस्तों इसको भी ऐसे ही दोस्तों भर देंगे। देखिए ठीक है, ये दोस्तों हो गया है।
हमारा गिरिस इसमें डला गया है। अब यह पंखा दोस्तों पहले हेलीकॉप्टर की तरह आवाज़ कर रहा था, अब दोस्तों यह आवाज़ नहीं करेगा। यह कैप दोस्तों अब हम लगा देते हैं। ठीक है, इसको दोस्तों इधर में हम बैठा देंगे। ठीक है, और उसके बाद दोस्तों इसमें भी सेम हम वैसे ही गिरिस भर लेते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं। देखिए दोस्तों, इस दोनों बैरिंग में दोस्तों हम गिरिस डाल दिए हैं। इसको दोस्तों इस कैबिनेट में बैठा देंगे। ठीक है, देखिए दोस्तों इसके अंदर हम डाल देंगे, ठोक कर दिखाते हैं। देखिए दोस्तों, इस बैरिंग को इसके दोस्तों अंदर हम ठोक कर बैठा दिए हैं और इसको भी दोस्तों ठोक कर बैठा दिए। अब दोस्तों इसको हम कॉइल में लगाएंगे, जहां पर कैबिनेट में कॉइल बना हुआ है वहां पर दोस्तों फिट करेंगे, और फिट कैसे करते हैं वह भी दोस्तों आपको दिखाते हैं। देखिए दोस्तों, यही कॉइल है दोस्तों, इसी में दोस्तों रोटर को फिट करना है। तो ये देखिए यही रोटर है दोस्तों, इसको चलिए बैठाते हैं और इसको दोस्तों लकड़ी से ठोकेंगे धीरे धीरे। दोस्तों ये बैठ गया है। ठीक है, देख रहे हैं। अब दोस्तों इसका पीछे का कैबिनेट लगाएंगे, ये वाला। ये देखिए दोस्तों, इसको ऐसे फिट करेंगे। इसका जो कनेक्शन है वो दोस्तों इधर से निकालेंगे, और ये दोस्तों देखिए ये ऐसे देख रहे हैं। अब चलिए इसमें नट कस देते हैं और नट कस के दोस्तों फ्री कर लेंगे। ठीक है, मिला लेंगे इसको। अब कस लेते हैं नट, उसके बाद आपको दिखाते हैं। देखिए दोस्तों, हम इसका कैबिनेट पीछे वाला कस दिए हैं। ये देखिए ये एकदम अब फ्री चल रहा है, देख रहे हैं। देखिए ठीक है, नच रहा है। अब दोस्तों इसका कंडेंसर का हम कनेक्शन भी दोस्तों कर दिए हैं। देखिए ये लाल वाला जो आप तार देख रहे हैं, इस पर दोस्तों एक मेन सप्लाई डलाएगा। मेन सप्लाई इसमें दोस्तों डलाएगा। देखिए ये मेन सप्लाई है। ठीक है, और एक तार जो है सप्लाई का इस कंडेंसर पर डलाएगा। इस पर या इस पर, जिस पर दोस्तों सीधा चले उस पर दोस्तों यह डलाएगा। तो हम इस पर पहले डालते हैं। ठीक है, देख लीजिए। अगर यह कनेक्शन इस पॉइंट पर डाला जाए तो दोस्तों घबराना नहीं है। इस पर अगर डाल दीजिएगा तो हो सकता है सीधा चले या उल्टा चले, वह भी दोस्तों आपको डिटेल में हम बता देंगे। तो अभी दोस्तों देखिए हम ऐसे डाले हैं, कनेक्शन किए हैं, और दोस्तों आपको अब सप्लाई देकर इसमें दिखाते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ से हम सप्लाई देते हैं इसका। देखिए दोस्तों, हम सप्लाई दे दिए और यह चलना शुरू हो गया है। पंखा हमारा दोस्तों चल रहा है। यह तार कमज़ोर होने से दोस्तों यहाँ से देखिए तार गल गया है। फिर से दोस्तों कनेक्शन करेंगे इसको। ये तार पूरी तरह दोस्तों, इसका सप्लाई वाला तार खराबे लगता है कि देखिए कट जा रहा है दोस्तों, एकदम बाल बराबर तार निकल रहा है इसमें का। यानी दोस्तों यह तार खराब हो चुका है हमारे समझ से। देखिए दोस्तों, हम इस तार को तो छील दिए हैं। चलिए जोड़ देते हैं। किसी तरह दोस्तों इसको छीले हैं। कनेक्शन वायर दोस्तों नया लगाना ही पड़ेगा। ये तो हो गया दोस्तों। चलिए इसमें पंखी लगा के आपको दिखाते हैं। ये हम पंखी है दोस्तों, इसके अंदर दोस्तों कस देते हैं ताकि दोस्तों आपको विश्वास हो जाए कि यह पंखा पूरी तरह दोस्तों सही हो गया है। ठीक है, देखिए दोस्तों, देखिए इसका हम कनेक्शन कर दिए हैं। आइए दोस्तों इसको अब हम इसमें अब सप्लाई देते हैं। आप दोस्तों ध्यान से देखिएगा इस पंखा को। ठीक है, यह दोस्तों पूरी तरह पंखा चलेगा। तो आइए दोस्तों इसमें हम सप्लाई देते हैं। देखिए दोस्तों, हम सप्लाई दे दिए।
देखिए यह पंखा दोस्तों चल गया। अब दोस्तों यह हेलीकॉप्टर जैसा आवाज़ नहीं कर रहा है, बिल्कुल दोस्तों एकदम क्लीन चल रहा है। ठीक है, इसमें अब किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं है। तो ये जो सारा आप कनेक्शन देख रहे हैं, इस कनेक्शन को दोस्तों हम फ्रेश करके और जहाँ जहाँ ज्वाइंट किए हैं वहाँ वहाँ दोस्तों हम टेप लगा देंगे। और टेप लगाने के बाद दोस्तों इसको कैबिनेट, इसके पंखा का जाली और पंखे सब दोस्तों पूरी तरह इसको कसकर ओके कर देंगे। ठीक है, यह दोस्तों पूरी तरह सही हो गया है। तो दोस्तों यदि वीडियो आपको अच्छा लगे तो बाईं साइड अंगूठे के निशान को टच कर एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही घंटी बटन को टच कर नोटिफिकेशन ऑल करें और शेयर और कमेंट दोस्तों ज़रूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों आपको बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।